Chicken. Birinci burada. Welcome to. Hemen büyüklük adına birinci burada. Özel yerli ve şehir mermanı şehir kurdu babacıkla istikrar kendini. Welcome to. Ben de aslı birinci burada sadece vice principal. Profesör Jyoti Prakash Ji hoon. ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਸ ਮਹਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਨੰਬਰ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਅਸੀਂ ਦਿਆਂਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਜਿਹੜੇ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਸੋ ਇਸ ਪੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਜਮਾਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਵੋਟਰ ਹੋਏ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਬਣਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੋਟਰ ਕਾਰਡ ਬਣ ਜਾਣਗੇ ਮੈਂ ਅੱਜ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲਵਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕਈ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਵੋਟਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਹੋਣਹਾਰ ਬੱਚੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪੂਰੇ ਤਨਦੇਹੀ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਪਾਰਟੀਸਪੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਵਾਣੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਦਿੰਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਸਵੱਛਤਾ ਸੰਪੂਰਨ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਹੈ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਜੋ ਕਿ
कुछ विचार सांझे करने जा रही हूँ। जिवें कि सानू सारे नू पता ही है भारत एक गणतंत्र देश है। एक गणतंत्र देश विच सब तो जरूरी हुंदा है चोणां अते मतदान। गणतंत्र एक यज्ञ दी तरह हुंदा है जिस विच वोटां दी आहुति बहुत ही जरूरी हुंदी है। इत्थे एक भी वोट सरकार अते सत्ता बदलने लई बहुत काफी हुंदी है। सानू याद रखना चाहीदा है कि माननीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार सिर्फ एक वोट नाल अपनी सरकार बचाउण विच नाकाम रही। हुण तुसीं सोचो कि आलस ते मेरे वोट पाउण नाल की बदलेगा। जिही सोच नाल देश दा किन्ना वड्डा नुकसान होया है। जेकर तुहानूं लगदा है कि पूरा सिस्टम ही खराब है तां तुहानूं इह वी याद रखना चाहीदा है कि तुसीं वी उस सिस्टम दे हिस्सा विच हो। जेकर सिस्टम खराब है तां तुसीं वी खराब हो। एक छोटी जी उदाहरण लो। जेकर तुसीं अपने इलाके विच कोई विद्यालय चुनना चाहोगे तां तुसीं उस लई वोट करोगे। तुसीं खुद वोट करन दे नाल नाल अपने दोस्तां मित्रां अते परिवार नूं वी उस लई वोट करन लई कहोगे ते इस नाल ओह विद्यालय चुनिया जाएगा अते तुहाडे इलाके विच काम करन लई आवेगा। लोकतंत्र सरकार दी एक खासियत हुंदी है कि इह लोकां दी लोकां लई अते लोकां द्वारा बनाई जांदी है। इस विच वध लोकां दी शामूलियत हुंदी है। वध लोकां दे भले दे काम हुंदे हन ते वध लोक सिद्धे या असिद्धे तौर ते राज प्रबंध विच आपो अपना योगदान पाउंदे हन। मतदान अते मत ही किसी स्वस्थ लोकतंत्र दा मूल आधार हुंदा है। वोट देना सब दा कानूनी अधिकार है अते सानू सब नू इस दी वरतों करनी चाहीदी है। भारतीय चोण कमीशन दा गठन होया। इह दिन सारे मतदाताओं ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ ਯਾਦ ਰਹਿਣ ਅਤੇ ਉਹ ਖੁਦ ਇਸ ਦੇ ਮਹੱਤਵ ਨੂੰ ਸਮਝਣ। 26 ਜਨਵਰੀ 1950 ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਤਹਿਤ ਹਰ ਨਾਗਰਿਕ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਵੋਟ ਦੇਣ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ। ਇਸ ਸਮੇਂ 80 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵੋਟਰ ਆਪਣਾ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। ਆਜ਼ਾਦ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ 1951 ਅਤੇ 16ਵੀਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ 2014 ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਮਤਦਾਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਤ ਦਾ ਅਰਥ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਬਦਲਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਕਰਲੀ ਪਾ ਮਤਦਾਨ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਅਧਿਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਵੋਟ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਕਤ। ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੀ ਹੈ ਇਹ ਲਾਗੂ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੀ ਹੈ ਇਹ ਲਾਗੂ। ਯੁਵਾ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਜਾਗੋ ਉੱਠੋ ਕਰੋ ਮਤਦਾਨ ਜਾਗੋ ਉੱਠੋ ਕਰੋ ਮਤਦਾਨ। ਧੰਨਵਾਦ। ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ ਇਹ ਸਭ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ, ਬਟ ਕਈ ਲੋਕ ਵੋਟ ਪਾਉਣ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀ, ਬਟ ਇੱਕ ਵੋਟ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੋਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਦਲ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਲਿੰਕਨ ਅਬਰਾਹਮ ਲਿੰਕਨ ਦਾ ਅਕਸਰ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਰਾਜ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੁਆਰਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਤਲਬ ਵੀ ਲੋਕ ਦੀ ਵੋਟ ਬਾਰੇ ਚੱਲਦੇ ਹੈ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਸਮਾਰੋਹ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਣ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਵੋਟਰ ਡੇਅ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮਤਦਾਤਾ ਦਿਵਸ ਹੈ 25 ਜਨਵਰੀ 2011 ਤੇ ਚੋਣ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਦਿਵਸ ਵਜੋਂ ਹਰ ਸਾਲ 25 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸਦਾ ਮੁੱਖ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਬਾਰੇ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਵੋਟ ਬਾਰੇ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਨਿਡਰ ਅਤੇ ਨਿਰਪੱਖ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੋਟ ਪਾ ਸਕਣ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਚੁਣ ਸਕਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਖੁਦ ਆਪਦੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਨੂੰ ਚੁਣ ਸਕਣ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਸਨੂੰ ਖਰੀਦਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਖੁਦ ਚੁਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਵਿਵਸਥਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਚੁਣਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਹੁਣੇ ਚੰਗੀ ਸਰਕਾਰ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਭਵਿੱਖ ਸੁਧਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਹੁਣੇ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰ ਵੈਸੀ ਵੈਸੀ ਆ ਗਈ ਉਸਨੇ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਉਲਟ ਪੁਲਟ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਹਾਲਤ ਹੋਊਗੀ। ਇਸ ਲਈ ਹੁਣ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਜੇ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਸਦਾ ਸਹੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵੋਟਰ ਡੇਸ ਬਾਰੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ 80 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਵੋਟਰ ਦੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਮਤਲਬ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ 25 ਜਨਵਰੀ 1950 ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਾਗੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸਦੇ ਤਹਿਤ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ। ਵਿਚਾਰ ਕਰੇ
उदाहरण के तौर पर राजा दशरथ ने अपने ज्येष्ठ पुत्र श्री राम को उत्तराधिकारी बनाने का सोचा मगर उनको गद्दी पर बैठा सके। यह बात अलग है कि कुछ लोचा होने के कारण श्री राम गद्दी पर नहीं बैठ सके। भारत को जब आजादी नहीं मिली थी तब भी चुनाव होते थे, जब अंग्रेजों का शासन झोला चला था उन दोनों में भी चुनाव होते थे। बाद में देश को आजादी मिली और परिणाम यह हुआ कि जनता को भी चुनावी प्रक्रिया में हिस्सेदारी का मौका मिलने लगा। नेता और जनता दोनों आजाद हो गए। जनता को वोट देने की आजादी मिली और नेता को वोट लेने की आजादी मिली। वोट लेने की इस प्रक्रिया का जनतंत्र कहते हैं। लोकतंत्र के क्षेत्र को मेंटेन करने के लिए यह अहम है। लोकतंत्र में लोगों के द्वारा लोगों के लिए और लोगों के लिए हुई मदद करने की सरकार चुनी जाती है। भारत एक जनतांत्रिक देश है, इसमें अहम होता है चुनाव और मत देना। यह एक वोट भी सरकार और सत्ता बदलने के लिए काफी होता है। याद कीजिए वह समय जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार मात्र एक वोट के कारण ही अपनी सरकार को बचाने में नाकाम रही थी। अब आप सोचिए कि आगर और मेरे एक वोट देने से क्या होगा। ऐसे विचार हमारे मन में आते हैं और इससे देश का बहुत नुकसान होता है। वही अंतर्राष्ट्रीय वोट दिवस राष्ट्रीय वोट दिवस पर कुछ विचार साझे करेंगे। भारत एक गहरी जड़ों और समृद्ध विविधताओं का देश है। विश्व में सबसे बड़ा प्रजातंत्र जहाँ जनता का जनता के लिए और जनता द्वारा चुना गया शासन होता है। भारत में गणतंत्र प्रणाली एक यज्ञ की तरह होती है जिसमें देश के 18 साल से ऊपर प्रत्येक नागरिक अपने मत यानी वोट की आहुति देता है। वोट की कीमत इतनी बड़ी होती है कि सरकार सत्ता को बनाने और पलटने के लिए काफी है। अगर हम सही उम्मीदवार को चुनेंगे तो न जाने आज मेरे जैसी कितनी लड़कियां सुरक्षित हो सकेंगी और इस तरह स्वतंत्र रूप से बोल सकेंगी। अब हम चलते हैं एक उदाहरण की तरफ नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया के उदाहरण को देखें तो वहां के लोगों को तानाशाह सरकार के कारण बहुत कुछ सहना पड़ता है। वो आज भी गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए हैं। उन्हें वहां सतर्क रूप से बोलने तक की आजादी नहीं है और वहां के रक्षा मंत्री को सिर्फ इसलिए गोली मार दी गई क्योंकि वहां के रक्षा मंत्री ने राजा के सामने वहां का रक्षा मंत्री राजा के सामने सो गया था। तो देखिए कि इस वोट की अहमियत उस देश के लोग जानते हैं जहां आज भी लोकतंत्र नहीं है। भारत में मतदाताओं की घटती रुझान को देखते हुए 2011 में भारतीय निर्वाचन आयोग या
जनवरी को भारतीय राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने का निर्णय लिया, क्योंकि 25 जनवरी को इंडियन इलेक्शन कमीशन का गठन हुआ। मतदान बनाए भारत देश महान, आओ मिलकर करें मतदान, बनाए भारत देश महान। एक वोट से मानो सारा देश बदल सा जाता है, और सच्चे नेता आ जाने से परिवेश बदल सा जाता है। बच्चों की शिक्षा बढ़ती है, चहुंमुखी होता विकास है। एक वोट पर जमी हुई यह जन जन की आस है। नहीं बेचना वोट है अपना, खुद से धोखा खाओगे और घर की फुलवारी को भी तुम बचा नहीं पाओगे, यानी घर के बच्चों का भविष्य भी वोट पर आधारित है। वोट नहीं जो डाला तुमने तो अधिकारों को खो दोगे, वोट नहीं जो डाला तुमने तो अधिकारों को खो दोगे, और पीड़ा से कुंठित होकर तुम अंदर ही अंदर रो दोगे। याद करोगे तुम ये केवल वोट अगर एक डाली होती तो अपने ही घर आंगन में विकास की ये थाली होती, तो अपने भी घर आंगन में विकास की ये थाली होती। और हिम्मत और साहस से करनी है अब तुम्हें चोट, आओ मिलकर सब करें आज से हम वोट, आओ मिलकर हम सब करें आज एक वोट। और एक लाइक और उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि हमारे एक वोट से क्या होगा, नजरिए बदलो नजारे खुद ब खुद बदल जाएंगे, नजरिए बदलो नजारे खुद ब खुद बदल जाएंगे। जब मतदाता होंगे जागरूक अपने मतदान के प्रति, जब मतदाता होंगे जागरूक अपने मतदान के प्रति, तो देश के हालात खुद ब खुद सुधर जाएंगे, तो देश के हालात खुद ब खुद। Of class BSc Medical, in front of you standing, going to speak on topic National Voters Day. National Voters Day or Rashtriya Matdan Divas is celebrated on 25 January every year. The significance of National Voters Day is to encourage more young voters to vote and take part in political process. It is a day to celebrate the right to vote and vibrant democracy of India. The day was first celebrated in 2011 to mark the Election Commission's Foundation Day. This day will be the 8th National Voters Day. The Election Commission of India adopted a systematic voters education and electoral participation strategy in 2009, popularly known as SWIP. The Constitution of India is supreme law of India. B.R. Ambedkar, the chairman of drafting committee, is widely considered to be its chief architect. It declares India a socialist, secular, democratic republic, assuring its citizens of justice, equality and liberty, endurance to promote fraternity to them. Democratic government means government run by the people, for the people and through the people. But in BSc election 2017, the recently concluded municipal election in Mumbai, candidates contesting got to understand the importance of a single vote firsthand. In the election, the seat was went to Surendra of Shiv Sena. However, when the BJP candidate Atul Saw demanded to recount the votes, it was found that both the candidates have already the same number of votes, 5,946. Shah finally got the seat based on lottery, but had a single vote. Single person vote in either's favor, the result have been different. Getting here, voting offers every citizen a medium of expression in the country. As often as numbers as are, different people have different concerns and priorities. Voting is not a responsibility. Voting is as much as a responsibility as a right. The whole evidence of Indian democracy is built on the foundation of voting. Citizens not casting their votes will jeopardize the existence of democratic republic. Voting as an honor. We got an honor to vote out through the government. Indian history is also needed to which we can see that voting is very essential for us.
मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम सब यहाँ पर जैसा कि जानते हैं कि वोटर दिवस, नेशनल वोटर डे मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं। हम इंडियंस, 125 करोड़ हमारी पॉपुलेशन है, दुनिया की सबसे बड़ी, सबसे लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इन ऑल ओवर द वर्ल्ड, पर हम अपने पूरे साल में कितने ही त्यौहार मनाते हैं। हमने अभी जनवरी में है, हमने न्यू ईयर मनाया, हमने लोहड़ी मनाई, हमने मकर संक्रांति मनाई, बट एक लोक पर्व जो हमारा सबका अपना पर्व है, जिससे हम सब जुड़े हुए हैं, हम सभी को यह हक एक ना एक दिन जरूर मिलता है 18 साल का होने के बाद, तो फिर हम क्यों इसे प्रयोग नहीं करते, ये दिन हम क्यों भूल जाते हैं। हमें इसे बिल्कुल मनाना चाहिए, ये हमारा मौलिक अधिकार है। अधिकार हम तभी मान सकते हैं जब हमने अपने कर्तव्यों को पूरा किया हो। भारत एक समृद्ध और बहुत ही विविधताओं वाला देश है। हमारे यहाँ इतने ज्यादा लोग हैं, इतने ज्यादा तरह के पहनावे हैं। भारत में कहावत कही जाती है कि घाट घाट के बाद यहाँ पे पानी बदलता है, लोग बदलते हैं, लोगों का पहरावा सब कुछ बदल जाता है, पर फिर भी एक चीज है जिसने हमें जोड़ा हुआ है, वो हमारी देशभक्ति, हमारे अधिकार, हमारे कर्तव्य और हमारा संविधान, जो हमें एक माला में पिरोते हैं। हम सब अलग अलग एक माला के अलग अलग मोती होते हुए भी आपस में जुड़े हुए हैं, और हमें जोड़ने के लिए ये पर्व हमारी मदद करता है। मतदान दिवस पर चाहे बड़ा हो या छोटा हो, बुजुर्ग हो या फिर कोई नर या नारी या जो दिव्यांग होते हैं, सभी बराबर आकर वोट देने जाते हैं। जिनके पास राइट टू वोट है, अधिकार है वोट देने का, उसमें से सिर्फ 54% जस्ट मोर देन हाफ जो है अपना वोट देने के लिए आगे आते हैं, पर ऐसा जो है काफी संतोषजनक नहीं है। अगर ये थोड़े से लोग जो 40% बचे हुए हैं, अगर ये भी वोट देने आए, तो हमारा जो वोटिंग परसेंटेज है वो बहुत आगे जा सकता है। हम जानते हैं कि एक एक वोट कितना कीमती है, जैसे सभी ने बताया भी अभी। जो लोग वोट देने नहीं जाते हैं, आप में से पता नहीं शायद जाते हो कि नहीं जाते हो, तो जो उनके बहाने होते हैं वो होते हैं कि हमारे एक वोट से क्या होगा, हमारा एक वोट कुछ बदलने वाला तो नहीं है। वोट के दिन छुट्टी होती है और इसलिए होती है कि हम सब वोट देने जा सके, पर ऐसा नहीं होता है। हम सब छुट्टी के दिन मजे लेने के लिए नहीं वोट देने जाते हैं, पर ऐसा नहीं है। जो अमेरिका के अभी अभी हुए थे चुनाव, उसमें डोनाल्ड ट्रंप और हिलेरी क्लिंटन के बीच में सिर्फ 2% ओनली 2% का जो है डिस्टेंस था। इससे पता लगता है कि एक एक वोट की कितनी ज्यादा कीमत है। हमने अब तक जो प्रेजेंट अगर हम गिने, 16 बार लोकसभा चुनाव हो चुके हैं जो सक्सेसफुली हुए बिना किसी वायलेंस के हुए हैं, वरना डिटेक्टरशिप, जैसे बताया था मेरी साथी ने कि वहाँ पे नॉर्थ कोरिया में कितनी डिटेक्टरशिप है, वहाँ पे मंत्री को तो छोड़िए, वहाँ पे लोगों को भी ऐसे कई चीजें बैन है, वहाँ पे लड़कों को 20 से ज्यादा हेयर स्टाइल नहीं है जो वो कर सके, राजा ने इतनी ज्यादा सख्ती लगा रखी है, ब्लू जीन्स पहनना वहाँ पे बैन है, पर हमारे इंडिया में लोकतंत्र है, मतदान का अधिकार है कि हमें यहाँ पर कोई भी ऐसी जो नाजायज या जो गलत हो वो हमारे पे रोक नहीं है, हम कुछ भी कर सकते हैं जो भी हम चाहते हैं, और ये सिर्फ राइट टू वोट के कारण हुआ है। राइट टू वोट ने हमें जो है हमारे मन के भावों को खुल के प्रकट करने के लिए जो है एक मौका दिया है। आजकल डिजिटल इंडिया का बहुत ज्यादा रेवोल्यूशन चल रही है। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हर दुनिया में जगह जगह जाके कह रहे हैं कि हमें जो है डिजिटल होना चाहिए, और उसी के लिए वीवीपैट्स जो लेटेस्ट मशीन्स हैं उनका भी यूज किया जा रहा है। वीवीपैट्स में जो है हम अपना वोट डालते हैं और हमें स्क्रीन पे दिखाई देता है कि जो हमारा वो है, जो जिसको हमने कैंडिडेट को वोट किया वो हमें शो होता है, तो इससे जो है गारंटी एक तरह से दी गई है कि हम जिसको वोट देंगे उसी को हमारा वोट जाएगा। और जो कई ऐसे पार्टीज वगैरह जो है आपस में इल्जाम लगाते हैं दूसरे पर, शायद राजनीतिकरण के प्रभाव से, कि जो वीवीपैट्स है वो हैकेबल है, इनको हैक किया जा सकता है, अगर कोई चाहता है तो इनको हैक करके अपने पक्ष में सारे वोट डलवा सकता है, बट ऐसा नहीं है। इलेक्शन कमीशन ने अभी रिसेंटली वोट्स पे, जब ये गुजरात और यूपी के वोट्स हुए थे जो बहुत ही ज्यादा हाई वोल्टेज रहे थे, इन पे उन्होंने कहा था कि जो वीवीपैट्स है आइए आप हैक करके दिखाइए, हम मान लेंगे कि वीवीपैट्स जो है हैकेबल है, बट उस टाइम किसी भी पार्टी ने या किसी भी बंदे ने जाकर उनको हैक नहीं किया, क्योंकि वो हैकेबल ही नहीं है। तो इससे पता लगता है जो न्यू टेक्नोलॉजी है वो हमारे को कितनी मदद कर रही है। आगे तो जब वो पर्ची पर हम लिखकर डाल देते थे, हो सकता है कि उसमें इंक वगैरह फैल जाए या ये कुछ हो जाए, बट डिजिटल जो हो गया इंडिया, उससे जो ये मशीन्स टेक्नोलॉजीज हमें बहुत ज्यादा हेल्प कर रही हैं कि हम अपने वोट के अधिकार का प्रयोग करें। वोट का अधिकार हम सबका अधिकार है, ये हमारी सोशल ड्यूटी है, ड्यूटी हमें जरूर निभानी चाहिए, क्योंकि अगर हम ड्यूटीज निभाएंगे तभी तो हम अपने अधिकार मांग सकेंगे सरकार से। सरकार पर हर चीज को थोप देना ये जरूरी नहीं है, सरकार हमारे लिए कितना कुछ
कुछ करती है। अब हम देख ही सकते हैं कि ये प्रोग्राम हो रहा है, ये हमारे सरकार ने किसके लिए करवाया, हमारे लिए ही करवाया। हमारे जो ग्रेट हमारे इस टाइम बठिंडा के आई एस पीसीएस ये सभी यहाँ पर आए हैं हमें मोटिवेट करने के लिए, हमें मोटिवेशन देने के लिए कि हम इनके सामने अपने विचार प्रकट कर सकें। और ये जो है एक हम सभी अभी 18 के ही होंगे, जैसे सर ने कहा था कि कॉलेज में सभी बच्चे हो जाते हैं 18 के, तो हमें जो है वोटर आईडी कार्ड भी अपना जरूर अप्लाई करना चाहिए। मीडिया इसमें सबसे बड़ा रोल जो है प्ले कर रहा है। हम देखेंगे कि कल को शायद यहाँ पर हमारी जो न्यूज़ है वो अखबार में आए, लोग जानेंगे कि क्या हुआ था। तो जो मीडिया को इसमें बहुत बड़ा जो है सहभागी बना है इसको आगे बढ़ाने में। मीडिया में सब कुछ आता है, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल साइट्स। हम देखते हैं कि जो ट्विटर के टॉप ट्रेंड्स होते हैं उसमें वोटिंग की मतलब कितनी ज़्यादा वो होती है, जो मीम्स वगैरह बनाए जाते हैं उनमें भी वोटर जो मुद्दा है वो रहता ही रहता है। तो जो टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ कितना ज़्यादा हो रहा है। मीडिया में यहाँ पर एक भी कहना चाहेंगे कि जो फिल्म्स बनती हैं, हम में से शायद कोई नहीं ऐसा जिसने कभी कोई फिल्म ना देखी हो, फिल्म्स भी आजकल जो है वो इनसे मोटिवेटेड हो गई हैं। रिसेंटली आई फिल्म, आप सभी ने ऑस्कर के बारे में सुना होगा, द ग्रेट ऑस्कर, जिसके लिए सब हर चाहते अपने करियर में कि हमें मिले। उस ऑस्कर में न्यूटन फिल्म जो है नॉमिनेट हुई थी वो इसी वजह से हुई थी, वो जो लेटेस्ट टॉपिक है मतदान इस पर बेस्ड थी। देहाती इलाके जहाँ के लोगों को यही नहीं पता है कि टेक्नोलॉजी क्या होती है, उन्होंने शायद कभी बिजली भी ना देखी हो तो वो वोट के अधिकार को शायद नहीं समझ पाए, पर उनको भी वोट के अधिकार को समझाना, उन तक ये इन्फॉर्मेशन को पहुँचाना कि उनके लिए ये कितना ज़रूरी है, और ताकि वो अपने वोट का अधिकार का प्रयोग करके अपने देश के लिए कुछ कर पाए, चाहे वो पिछड़े इलाकों में क्यों ना रहे। बीइंग अ गर्ल, मैं भी एक लड़की हूँ, वुमेन्स वोट राइट की बात मैं यहाँ पे जरूर करना चाहूंगी। कितनी सारी लड़कियाँ बैठी हैं, हमारी टीचर साहबान बैठी हैं, तो जो वुमेन वोट राइट है वो हमारे इंडिया ने जो बड़ी डेमोक्रेसी है हमें दिया है, शुरू से दिया है और हमेशा बराबर रखा है बॉयज के। तो जो वुमेन्स राइट है उसे भी हमें सीरियसली लेना चाहिए, क्योंकि जो लेडीज हैं वो अक्सर कहा जाता है कि उन्हें तो घर के कामों में ही जो है रहना चाहिए, बट नहीं, आजकल जो है न्यू जनरेशन आ रही है और हम सभी को आगे आना चाहिए। वरना ऐसे कई कंट्री हैं जहाँ पे वुमेन्स को वोटिंग राइट नहीं है, सऊदी अरेबिया जो कि इतना अच्छा और बैंक है, वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग हम सभी जानते हैं बुर्ज खलीफा, वहाँ पे सबसे बड़ी बिल्डिंग है, बट वहाँ पे वुमेन्स को वोट राइट 2011 में जाके मिला, कितना ज़्यादा लेट, और उन्हें अभी ड्राइविंग के लिए भी जो है वो प्रोटेस्ट करना पड़ रहा है। तो जो मतदान है वो हमें पावर देता है कि अगर कोई हमारे हकों को छीनेगा तो हम उसको बदल के दूसरी सरकार लाएंगे जो हमारे हकों का जो है उसको सेव करे। उसके लिए हमें आगे बढ़ने का प्रोत्साहन देना कि हमारे हकों पर प्रेशराइज करके कुछ दबाव डाले। और इसके साथ ही जो मैं ये भी कहना चाहूँगी कि पहले ये जो उम्र थी वोटिंग करने की ये 18 साल नहीं थी, ये 21 साल थी, बट एक्ट 1988 के तहत जो है इसे चेंज किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि जो आजकल न्यू यूथ है वो ज़्यादा पढ़ा लिखा है, टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है, तो वो 18 साल भी इतना सोच सकता है कि कौन उसके लिए सही है और कौन गलत है। और इसके अलावा अगर कई लोग ये सोचते हैं कि भाई कोई पार्टी भी अच्छी नहीं है, कोई पार्टी को मैं वोट नहीं देना चाहता, तो उनके लिए भी अब जो है एक ऑप्शन आ गई है नोटा, NOTA, नन ऑफ द अबव, कि अगर आप किसी को भी वोट नहीं देना चाहते तो भी आप जाएं वो बटन दबाएं और अपनी जो इनसेटिस्फेक्शन है अगर आप नहीं है सेटिस्फाई तो उसे बताएं। तो ये भी बहुत ज़्यादा जो एक मोटिवेशनल कदम है जो हमारे प्रशासन की तरफ से लिया जा रहा है। प्रशासन हमें हर मदद देता है पर उस मदद को लेने के लिए हमें खुद आगे आना होगा। मैं यहाँ पर दिव्यांग की बात के बिना भी नहीं रह सकती, क्योंकि जो दिव्यांग लोग हैं, जो हैंडीकैप हैं, दिव्यांग नाम हमें हमारे प्राइम मिनिस्टर ने दिया ताकि थोड़ा उन्हें जो मोटिवेशन मिले वो भी आगे आए। तो जो दिव्यांग लोग हैं उनके लिए भी जो है अब जो चुनाव होते हैं उनमें जो बूथ्स हैं उनमें स्पेशल अरेंजमेंट किए जाते हैं, कहीं कहीं पे तो रेड कार्पेट बिछाए जाते हैं उन लोगों के लिए कि वो अपने डिसेबिलिटी के बाद भी वहाँ पर वोट देने आ रहे हैं। तो अगर वो लोग आ सकते हैं तो हम क्यों नहीं आ सकते। इस फंक्शन को अटेंड करने के बाद आई होप कि हम में से कुछ लोग मोटिवेट हो, हमारे मन में जागरूकता है और हमें ये छोटा सा अपना अधिकार है जो इसे भी प्राप्त करें और इसका आगे जाकर यूज करें। 5 साल बाद तो हमें मौका मिलता है इस पर्व को मनाने का जब हम वोट देने जाते हैं, और उसके लिए हमें जरूर करना चाहिए। तो इसके साथ ही मैं जब समाप्त करना चाहूँगी तो लास्ट में यही कहूँगी, है यह सबकी जिम्मेदारी, हम सबकी जिम्मेदारी है यह सबकी जिम्मेदारी, डालें वोट सभी नर नारी। जय हिंद, जय भारत। Yes, respected principal sir and all the children. From Government Girls Senior Secondary Mal Road School Bathinda, I'd like to tell you all the National Voters Day speech.
independence day and of course 26th January as our Republic Day. Now what's the point of arising 25th January as a National Water Day? Anyone have thoughts? No? Our drafting committee took 2 years, 11 months and 18 days to draft a such a lengthy constitution of the world. You know, Vivek, our India has the lengthiest constitution of the world. So what's the point of making such a largest constitution? And it took so much of financially, pecuniarily, and also a huge lot of time. Had anyone thought? No. This year, we are going to celebrate 8th National Water Day. Today we are celebrating that. And in 2010, this idea came from the ordinary man, Mr. Captain Chun. The first National Day Water Day was celebrated on 2011. We have a national slogan also, no water to be left behind. So what was the point? It was the point that to encourage our youngsters to carve their own. First, it was that 21-year-old child was eligible or a girl was eligible to cast vote. But now, in 1988, through 61st Amendment of the Constitution, which was made that to reduce the age of the child from 21 years to 18 years. Why? Because every country in the world says that universal adult franchise is given to everyone who has attained the age of 18 years or above. Now let's talk about what does universal adult franchise mean. It means that every person eligible to cast a vote who has attained either the age of 18 years or above the age of 18 years, regardless of his or her caste, gender, creed, etc., without any discrimination, you have the right. I'm not that 18 years eligible. Definitely, one day I enter into the age of 18, I'll issue my voter card because this is a right of issue the make our voter card. Now comes the point that how this whole of the drafting committee thought that India should be a democratic country. As you all know that we were under the British rule, so we were quite familiar with the laws and ethics of the democratic government. Each and every country in the world, whether it's aristocracy, monarchy, or the dictatorship rule, has all each and every person of that country wants that they should be governed by the best of the governments. As India is also a democratic country. So in democracy, what a democracy means? It means that a representative of that particular country should be elected by the people. Why can we just teach and remember that Abraham Lincoln's same quotation that democracy is of the people, for the people and by the people? It is not saying like this only, it has an actual meaning in itself. What's the meaning? That the government is elected for the people and it is by the people and has to work for the people, obviously. We are given with certain rights, fundamental duties. We have also that the principles also, at least that the principles have to be exercised properly. So that exercise, these are not actually enforceable, but these are directives, these are principles which are given to the government to make a legitimate form of government, establish a government so that each and every person gets its right duties properly. So in that case, we get this right, National Voter Day was formed so that we take these rights like you told me. We are given the rights, we are given the duties also. Your right is my duty and my right is your duty. It's a simple. So the function to make it right are to make our thing that yes, we are the citizens of India and we should have the right to cast a vote. We should exercise it properly. On the voter day, I see many people basically leaving. Let's enjoy a holiday. It's very much of a time break we have got. After so many days, we get a holiday, so we should not. Why enjoy the holiday? What's the point? We should not enjoy them. We should be very vigilant citizens that it's our government. You always say if you want a developing country, we say that USA is developing, England is going fast. We can also do that. We have to make ourselves aware that we are also eligible. We have that. And you know one thing, what India has the biggest capability, because students of Indiana are very
education than any more. They are getting more education, they are more literate. Here in the region, try more and more to be used than other countries. But still, we are lacking. Still, in Canada and Australia, illiteracy is higher, poverty is more. This is one of those. We are not going to show. We say, government is not doing anything, government is this, government is that, criticizing our political parties. No, actually, we are criticizing ourselves. So in case of like a rising which property, then there will be no harm and there will be no problem. So national working state is this only that our right should be practiced properly in the classroom. Thank you for that. ਸਥਿਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹ ਦਿਨ ਮਨਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਲਈ ਮਨਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾਵਾਂਗਾ। ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੰਡੈਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਿਸਟਮ। ਇੱਕ ਜੈਪਨੀਜ਼ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੈ, ਇਫ ਵਨ ਕੈਨ ਡੂ You too can do.
If one can do, you too can do. If none can do, you must do. So, शायद समझ गए होंगे विद्यार्थियों, शायद यही राज है उन्हां दा कि वह एक वेल्थ कंट्री बन चुके हैं जापान। तो दो लाइना मैं किसी होर देश बारे कहना है, किसी होर लोगों बारे कहना है, शायद तुसी समझ होंगे कि वन कैन डू लेट हिम डू, इफ वन कैन डू लेट हिम डू, इफ नन कैन डू व्हाई शुड आई डू। ताड़ियां नहीं चाहूंगा मैं इस गल से, क्योंकि मेरे लिए बड़ी माड़ी गल है ये, शायद थोड़े चो तो नहीं किसी दिला दू नहीं है क्योंकि नहीं बोल रहे। सो मीन्स एक साडे ही लोग ने जेडे इस तरह की गल करते हैं, तो यही कारण है कि असी किन्ने डिकेड हो गए सानू आजादी मिली नूं, हले भी असी डिवेलपिंग कंट्री दे विच जाने जाने हैं, बहुत डिवेलप नहीं कर सकते। बेशक मैटेरियलिस्टिक तौर पर काफ़ी तरक्की की है, पर जो सोचता है, जो चीज़ किसी देश को महान बनाती है, वो चीज़ का विकास हाले उन्ना नहीं होया जिन्ना असी किताबां च पढ़ते रहे हैं कि पहला देश इस तरह हुंदा सी। सो वो होना चाहिए। डेमोक्रेसी जिवें कि दस्सिया कि साडा देश नंबर वन है दुनिया के, सब तो वड्डी डेमोक्रेसी इत्थे है। एक्चुअली मीनिंग जो देखिए आप बच्चे हमने दस के गए थे कि लोकतंत्र, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल। थोड़ा जहा मैं इस वर्ड के बारे होर डूंघाई दे विच गया तो ग्रीक वर्ड्स भी ज़्यादातर साढ़े जो वर्ड्स आते हैं लैंग्वेज के आते हैं इन चो, तो ग्रीक वर्ड डेमोस है जिसके मीन्स यदा मीनिंग है पीपल, और एक क्राटोस के आर ए टी ओ एस पिछले पढ़िया सी मैं, मीन्स पावर, मीन्स पावर ऑफ पीपल। मतलब पावर ऑफ पीपल की चीज़ है डेमोक्रेसी, कोई फिजिकली स्ट्रेंथ है नहीं, सिर्फ एक आही है जिसके लिए असं आप दिन मना रहे हैं, पावर ऑफ वोट। हम इसके लिए वोट की पावर जी सानू मिली 25 जनवरी जो डे मनाया जा रहा है, 26 जनवरी 1950 में संविधान लागू होया, तो उस तो बाद तुरंत बाद थोड़े समय के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1951। सो उस डे पिछे जरा 70 साल तो वोटर दिवस के रूप में मनाया जाता। सो मैं गल कर रहा कि डेमोक्रेसी को ताकत बनाने की जो सब तो जरूरी चीज़ है, वो चीज़ है वह है साढ़े राइट्स एंड साढ़िया रिस्पोंसिबिलिटीज। राइट्स नो डाउट बीइंग ए ह्यूमन बेबी, जो संसार के बच्चा आ जाता है राइट्स उन्होंने मिलने शुरू हो जाते, फंडामेंटल राइट्स की कैटेगरी के आ जाते हैं। जी गल मैं शेयर करनी चाहता वो ये है कि राइट्स जो विदाउट रिस्पोंसिबिलिटीज इनकम्प्लीट ने, और रिस्पोंसिबिलिटीज विदाउट राइट्स इनकम्प्लीट, एको सिक्के दो पहलू ने। बच्चा बॉर्न होया, जन्म लिया, उसके राइट्स आटोमैटिकली आ गए, पर हुण देवेगा कौन? देवेगा वो जिहड़ा बंदा अवेयर है राइट्स के बारे और नाल दी नाल रिस्पोंसिबिलिटी। मीनस एक बंदा जो रिस्पोंसिबल होंदा है, अपनी रिस्पोंसिबिलिटीज को जिहड़ा है निभाउंदा है, तां ही दूसरे के राइट्स जिहड़े ने प्रोटेक्ट होंदे ने, मुकम्मल होंदे। बच्चा अबोध है, उसनों लाइफ की जी है जरूरत है, जिंदगी जिंदगी मतलब कला जीना नहीं है, जिंदगी जो सोर्सिज ने उसनों लोड़ींदे ने। सो पेरेंट्स की रिस्पोंसिबिलिटी आ जाती है उ रिस्पोंसिबिलिटी जो निभाते हैं तो वो राइट्स मुकम्मल हो जाते। इस तरह हर थान के उ चाहे वह राइट्स साढ़े कल्चरल राइट्स ने, पोलिटिकल राइट्स ने, इकनोमिक राइट्स ने, रिस्पोंसिबिलिटीज जुड़िया हो। मैं कल भी डी ए वी कॉलेज के गल चल रही थी तो रिस्पोंसिबिलिटीज एक बच्चे ने क्वेश्चन किया कि देश देश में अभी की दे सकते हाँ, और शायद साढ़े भी दिमाग में आता होगा कि दिता जा सकता है।
ਸੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਸੈਲਫ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸੈਲਫ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਜਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਸੈਲਫ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲਵੋ। ਹੁਣ ਸਾਡੀਆਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੇ? ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ, ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਚੰਗੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਬਣਨਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ। ਰਲਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਜੀ ਸ਼ੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਬਣਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਭ ਤੁਸੀਂ ਉੱਪਰ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਹੁਣ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਲ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਬਣਨਾ, ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨਾਗਰਿਕ ਬਣਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ। ਨਿਭਾਉਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ? ਯੈਸ, ਹੱਥ ਖੜ੍ਹੇ। ਹਾਂ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੱਚੇ ਤਿਆਰ ਨੇ, ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਨੂੰ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਨਿਭਾਉਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ। ਉਸ ਤੋਂ ਸੈਕਿੰਡ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਕੀ ਹੈ? ਸੈਲਫ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਜੇਕਰ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਕੁਛ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰਤੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕੁਛ ਸ਼ੋਰਟ ਕਰਾਂ ਲੈ ਮੈਂ ਗੱਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਲੇਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਾਫੀ। ਫੈਮਿਲੀ ਪ੍ਰਤੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀਆਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਣਾਇਆ ਉਹੀ ਅਸੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਕਰੈਕਟਰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਜੋਬ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਦੇ ਪੋਸਦੇ ਹਾਂ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਲਦੇ ਪੋਸਦੇ ਹਾਂ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ, ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣ ਦੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਿਟੀ ਜਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚੰਗਾ ਵਿਵਹਾਰ ਦੇ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੇ, ਔਰ ਲਾਸਟ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਨੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਕੰਟਰੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਸਾਥੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕੰਟਰੀ ਸਾਥੋਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਜੋ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵਧੀਆ ਨਾਗਰਿਕ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਲਈ, ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵਧੀਆ ਨਾਗਰਿਕ ਹੋ। ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਤਰਪੇ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰਪਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਮੁੱਢਲੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਅਵੇਅਰਨੈਸ। ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਹਰ ਥਾਂ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੜਕ ਦੇ ਤੋਰ ਜੋ ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਫਿਲਮਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਪੈਟਰੋ ਕਰਨ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਵੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲੋੜੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਜਿਹੜੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲੋੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਲੋਕਤੰਤਰ ਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣ ਦਾ ਵੀ, ਇਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤ ਕਰਨ ਦੀ, ਉਹ ਹੈ ਵੋਟ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕਤਾ। ਵੋਟ ਪ੍ਰਤੀ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਦਾ ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਮਨਾਉਣ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰਸ ਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਲ ਫਿਕਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੋਵੇ ਵੀ ਇਹ ਦਿਨ ਇਸ ਲਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਸ ਲਈ ਦਿਨ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਫਾਦਰਸ ਡੇ, ਮਦਰ ਡੇ, ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਦ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਕਪਲਸ ਡੇ। ਸੋ ਇਹ ਦਿਨ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਤਾਂ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਸ ਪਰਪਜ਼ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕੇ ਜਿਸ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਵੋਟਰ ਡੇ ਵੀ ਇਸੇ ਲਈ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲੋੜ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਪ੍ਰਤੀ ਅਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਜਾਗਰੂਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵੋਟ ਉਹ ਸਿਰਫ ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਯੂਥ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਕਿ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਵੋਟ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਸ ਕਰ ਦੋਗੇ ਤਾਂ ਕਹਿਣਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਗੁੜਗਾਓਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀ, ਦਿੱਲੀ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਗਏ ਹੋਏ ਸੀ। ਸੋ ਪਿੱਛੇ ਮੰਨ ਲਓ ਗੈਸ ਦੀਆਂ ਮੈਡਮ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ 60-70-80% 'ਤੇ ਰੇਸ਼ੋ ਕਿਉਂ ਰੁਕ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਵੀ 20-25% ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵੋਟ ਕਾਸਟ ਹੁੰਦੀ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਵੋਟ ਦਾ ਕੀ ਮਹੱਤਵ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਹਾਣੀ ਵੀ ਆਈ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਜੇ, ਇੱਕ ਵੋਟ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀਗੀ ਉਹ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਰਾਜੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਫਰਜ਼ਾ ਹੈਗੀ ਆ ਬੜੀ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਵਜ਼ੀਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੰਨੀ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਾਲ ਲੱਭਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਡਰੰਮ ਰੱਖਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਵਿਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਦਾ ਪਾ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਜੋ ਸਵੇਰੇ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਨਾਰਾ ਵਗੈਰਾ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਚੱਲ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਮੈਂ
मकसद क्या है इस गल का मैं सुना की कहना चाहना तुम यह कहना चाहना है कि जेकर एक बंदा भी जो है पानी थान से दुध पाया तो तुम देखो कि इन्हें वो घट देना और ड्रम के पानी है जो पानी नजर आना लस्सी नजर आनी जो पता लगना जो जी जनता ने पाया एक अद्धे नहीं पाया सो जेकर जे आप तहरीर करिए असी वो तो वोट पाने जागरूक होना है तो परफेक्शन बेशक ना आए पर डेफिनेट आ जाए इस करके अच असले आए हैं ये दसन के लिए कि यह दिन है वोट बनाने तो वोट पाने ये तो मुझे चीज है वोट संबंधी जानना सभी के स्टूडेंट्स को तुम सारे मेरे ख्याल पार्टिसिपेंट हो गए जो कॉलेज के अरेजमेंट है इलेक्टोरल लिटरेसी क्लब को चलना होगा इतने जिन्हें कि मैंने दसा गया कि चलता कि मैं निजी तौर पर मेरे टीम मैंबर ने अभी इनिशिएटिव लै रहे हैं कि इन्हों इस विषय के उ कुछ दसी जिन्होंने दसी जानने जान रहे हैं सो स्वीप है बड़ा वाली प्रोजेक्ट है डिटेल मना रहे यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया 2016 टू 2025 डिटेल है उसके कोशिश यही है कि सब वो वही हैगी है लिटरेसी इलेक्टोरल लिटरेसी स्टूडेंट्स तक पहुँचाई जाए सो तुसी इलेक्टोरल लिटरेसी बारे भी वो तो जानना है वोट बनवानी है वोट पाउन जाना है नाल नाल की काम करना है जो इतों असं चाहते हैं तुम संदेश देना कि तुसी दसना भी है बाकियों को यह नहीं कि कल ने तुसी वोट बनवा ली है तो कल तुसी पाया है तुसी तैयार भी करना एक एक छोटी जी कोटेशन होर सी वो ये कि इफ यू वांट टू स्प्रेड लाइट जेकर तुसी रोशनी नू फैलाना चाहते हो बी ए कैंडल तो एक मोमबत्ती बनो और बी ए मिरर दैट रिफ्लेक्ट्स इट या तो मोमबत्ती बन जाओ या फिर वो दर्पण बन जाओ जिस दे विचों रोशनी रिफ्लैक्ट करे एक चीज तो बनो हुणे आपां बच्चों तो सुनिया कि कंडम करते हैं असीं मैं कहना होना कि बी ए गुड लीडर और बी ए गुड फॉलो एक चीज बनो या तो लीडर चंगे बन जाओ या फिर चंगे फॉलो बन जाओ वो बिच विचाले ना रहे कि असीं कंडम किया तो छड्ड दित्ता कंडम करते हो तो उन्हें सुधारन के लिए तुहाडे सुझा या तुहाडी जिहड़ी एक्टिविटी होनी चाहिए तुसी एग्जाम्पल्स लै सकते हो असी लोग वलंटरली वर्क कर रहे हैं ठीक है जो काम सानू जिस दे लई डिप्यूटेड है वह तो असं करते हैं वलंटरली भी कर रहे हैं पिछे सर नूं मैं हुण दुबारा मिल रहा एस डी एम दी सीट दे उत्ते सानू मिला सीगा सो पिछे न्यूज़पेपर दे विच पढ़िया मैं कि 5000 यूथ जिहड़ा अजे भी अनरजिस्टर्ड है जुलाई दे विच पढ़िया सी जदों जुलाई दी स्पैशल ड्राइव चली सी कि अनरजिस्टर्ड है जिन्हां ने हले वोट नहीं बनाए सो अखबार तो पढ़ के मैं सोचा कि क्यों ना एक कंपेन शुरू की जाए और विद इन वीक मैं तो मेरे टीम मैंबरस ने विद इन वीक 100+ वोट्स जिहड़ियां यूथ दियां सी 18-19-20 साल दियां सी 100+ वोट असी रजिस्टर्ड जिहड़ा फॉर्म सी उह दे दित्ते सो एक एफर्ट सी छोटी जी हो गई हुण भी असी एक टीचा लैके चले हाँ कि 100% रजिस्ट्रेशन कि असी आने वाले जो 19 दे इलेक्शन ने 100% जी रजिस्ट्रेशन है यंग वोटर्स की 18-21 साल की वह करनी है और वलंटरली करनी है सो करा कि होगा सानू मॉरल सपोर्ट मिलती है स्टाफ तो मकसद मेरा यह कहना था कि जेकर तुम कुछ करने का तहैया कर लोगे तो सानू सपोर्ट कितना कितों मिल ही जाएगी या तुम चलन वाले और जिथे तुम है उत्थे अपना रोशनी फैलाओ जिन्ना कि तुम्हें जानकारी है वह जानकारी आले दुआले डिलीवर करो एक चार लाइना कह के मैं अपना सीट लवागा एक दीवा जग रहा सी हनेरे रात दे तो उत्थों एक फुरना फुरिया सानू कि एक दीपक जिहड़ा है एडे वे अंधेरे दे चलता है अपनी उसकी की औकात होंगी है कि वह एडे वे अंधेरे को दूर कर सके पर उसकी हिम्मत तो है कि वह चल रहा है सो उस उत्ते चार लाइना मैं कहांगा अंधे विच कि दीपक कहिंदा है कि दुनिया के हनेरे तो डर के किवें मैं अपना आप बुझा लवां दुनिया के हनेरे तो डर के किवें मैं अपना आप बुझा लवां
जमीर अपनी भी आवाज नूं मैं क्यों ते किद्दां दबा लवां। मन्या औकात मेरी नहीं पूरी दुनिया नूं रुशनाउण दी, मन्या औकात मेरी नहीं पूरी दुनिया नूं रुशनाउण दी। मैं दीपक हाँ ते जिस थां उह थां तां रुशनाल। सो जिस थां ते असीं हैगे उन्नी थां जे असीं रुशना लईए तां उह हनेरा जिहड़ा हैगा उह दूर हो सकदा। सो थैंक यू। धन्यवाद जी सुरेश कुमार जी, थोड़े विचार बहुत कीमती ते मूल्यवान सन और साडा समा भी बहुत कीमती है। मैं होर ज़्यादा विलंब ना करते हुए सदा दिन साढ़े कॉलेज के विद्यार्थी हैं राहुल मित्तल बी एस सी पाक दूसरा जोगिंदर सिंह सत्कारयोग मुख्य मेहमान प्रिंसीपल साहब अध्यापक साहबान ते मेरे प्यारे विद्यार्थी साथियों साढ़े वालों सब नू प्यार भरी सत श्री अकाल। अज मिति 25 जनवरी 2018 अठवीं वोटर राष्ट्रीय दिवस से असी सारे मिलकर सहु चुकांगे। सो सारे ने सावधान पोजिशन विच खड़े होना अते अपना सज्जा हथ इदां इस पोजिशन विच रखना। असी बोलांगे ते असी सारे ने पिछे पिछे रिपीट करना। असी भारत के नागरिक लोकतंत्र विच विश्वास रखते हुए प्रण करते हां कि असी अपने देश दिया लोकतांत्रिक परंपरावां बनाए रखांगे अते आजाद निरपक्ष शांतिपूर्ण चोणां दी गरिमा नूं कायम रखते हुए निडर होके धर्म वर्ग जाति समुदाय भाषा होर किसी भी लालच के बिना अपने वोट के हक का इस्तेमाल करांगे। जय हिंद। Person, my colleague and my young friends, आज वोटर डे के दिन मैं बोलना चाहूंगा, हम हमेशा बात करते हैं इस देश का कुछ नहीं हो सकता, क्यों ये देश कभी बदल नहीं सकता। हम हमेशा बोलते हैं, हम न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि देश का कुछ नहीं हो सकता। हमने कई भाषाओं में सुना है, कई बार सुना है, ये सब बोलते हो, हम भी बोलते हैं, मैं भी बोलता हूँ, आप भी बोलते हैं, इस देश का क्यों कुछ नहीं हो सकता। सड़कें टूटी पड़ी है, पॉल्यूशन है, अखबारों में हम पढ़ते हैं कि महिलाओं पे, बूढ़ों पे, सब पे अत्याचार हो रहे हैं, फिर भी इस देश का कुछ नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? फिर भी अपन बात करते हैं, अब कहीं आतंकवादी हमले होते हैं हम कैंडल मार्च निकाल देते हैं, हम खुद से कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं और बस हम एक बात बोल के चल देते हैं, देश का कुछ नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? अगर आप लोग और मैं मिलके, सब लोग मिलके अगर हम एक प्रण लें कि हमें देश को आगे बढ़ाना है, देश का भला करना है, तो इसके लिए हम सबको एक ओथ लेनी होगी और ओथ अभी आपको दिलवाई दी है। इस ओथ के अगर आप वर्ड्स देखेंगे और उनको समझेंगे, उसको ग्रहण करेंगे, तो आपको पता चलेगा हम लोग देश के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते हैं। आज वोटर डे के दिन क्यों मनाया जाता है, इतने सारे हमारे स्पीकर आए, उन्होंने आपको बताया कि मतदाता ही भाग्य बिताता है या एक वोट की कीमत कितनी ज़्यादा होती है। हम सब बोलते हैं एक वोट से क्या होगा, आपको थोड़ी सी मैथमेटिक्स कैलकुलेशन में बताता हूँ। अगर 100 लोग वोट दे रहे हैं और जैसे बताया 54% लोग देते हैं, अगर 100 में से 54 लोग जाके वोट दे रहे हैं और जो विनर है उसको सिर्फ 16 या 17 वोट मिले होंगे, तो आप सोचिए आप 100 लोगों का भाग्य सिर्फ एक उस बंदे को मिला जिसको 16 वोट मिले। क्या आपको लगता है ये सही है कि एक बंदा जिसको सिर्फ 16 वोट मिले वो आप सबका भाग्य या भविष्य कंट्रोल करें? आपको लगता है ये सही है? नहीं है ना ये। तो इसके लिए हम सबको एक साथ आना पड़ेगा। एक साथ आने के लिए आप सब 18+ है, कॉलेज में मैक्सिमम लोग 18+ ही होंगे, तो आप सबको अवेयर होना पड़ेगा इस चीज़ के लिए। और हम नेशनल वोटर डे पे जब प्लेज लिया है, बस यही कहना चाहूंगा मैं, हम सबको एक साथ आना पड़ेगा और इस वोटर्स डे के दिन हम सबको एक प्रण लेना पड़ेगा कि आप और हम सब मिलकर वोट देंगे और सिर्फ खुद नहीं देंगे, दूसरों को भी वोट दिलवाएंगे। थैंक यू।
बेअंत कौर बेअंत कौर बेअंत कौर भगत कृष्ण सिंह क्या जय कृष्ण सिंह को भगत रिंदु कौर कौर डॉक्टर सुखदेव सिंह सुखविंदर सिंह सन ऑफ गुरमीत सिंह सुखविंदर सिंह है शहनाज सिंह सन ऑफ रंजीत सिंह हरप्रीत सिंह हरप्रीत आई हरप्रीत सिंह मीनाक्षी को मिलेनियम वोटर से ऊपर ले दो इसे नामी असी दो अले वोटर को ऐसे कार्ड देने हैं जिसे मिलेनियम वोटर में पाप जिन्हें ना जन्म एक जनवरी 2001 में मिला ते जिसे एक जनवरी 2004 में वोटर बने पहले यह विशाल मित्र सना सुनील कुमार मोनिका मोनिका है वो आई डी हो सर इन्हें बोल इस तो बाद असी उन्ना इन्हें तो बाद श्री गुरुनाथ सिंह बूथ नंबर 3243 सेवी चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर बठिंडा ने इन्होंने दोबारा सुनार कार्यक्रम दूसरे मानक करा के जिन्होंने बूथ लेवल से जाके काम की जाती है और जिन्होंने क्या कर रहा है बूथ नंबर 18 को शिखर गोयल पीएसडब्ल्यूसी जिंदा बूथ नंबर 3 को हरमंदर सिंह इंप्रूवमेंट ट्रस्ट जिंदा बूथ नंबर 33 को सर जीवन सिंह पी डब्ल्यू डी बी एन आर जिंदा बूथ नंबर 40 को नरेंद्र पाल शर्मा एस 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 स्कूल नरमा बूथ नंबर 44 को रवि मल्होत्रा बीडीएफ चिंदा रवि मल्होत्रा जी बूथ नंबर 75 को सत्यवंत राय सिविल हॉस्पिटल चिंदा बूथ नंबर 70 को अश्विनी कुमार टीचर बुडला देवराज सिंधा बूथ नंबर 133 को हरमेश कुमार एस एस स्कूल पर्सनल मैडम सिंधा
बूथ नंबर 183 तो मनोज कुमार पूर्व एम सिविल सप्लाई मशीना बूथ नंबर 193 तो कुलवीर सिंह देश राष्ट्रीय सैनिक स्कूल जिंदा बूथ नंबर 210 तो रामपाल गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल बठिंडा इन्हों तो बाद अधिकारियों को कर्मचारियों को सम्मानित कराने जिन्होंने स्पीड फैक्टर भी चंबा जोकर पाया जी एन डी टी पी बठिंडा बुद्धेश कुमार एल सी जी एन डी टी पी बठिंडा इंस्पेक्टर फूड एंड सिविल सप्लाई जिंदा इस जिंदा जीरो नौ दो अर्बन अजय कुमार इंप्लाइज काउंसिल जिंदा रिंकू कुमार सॉयल फेडरेशन बठिंडा महेंद्र दास मार्कस टाइगर फेडरेशन बठिंडा राजकिंदर सिंह राजू मार्कस टाइगर फेडरेशन बठिंडा सरकार सिंह मार्कस टाइगर फेडरेशन बठिंडा प्रिंसिपल साहब गवर्नमेंट रजिंद्रा कॉलेज बठिंडा फैकल्टी मैंबर साहबान इस अज के इजलास शिरकत करके आए सुपरवाइजर साहबान बीएलओ साहबान बहुत ही प्यारे बच्चे प्रशासन वालों खास करके साडे एसटीएम मैम जो कि किसी काम के सिलसिले बाहर गए हैं वो नहीं इतने शिरकत कर सके मैं प्रशासन वालों इस कॉलेज का तो ऑल पार्टिसिपेंट्स बच्चों ने खास करके जिन्ना बोले बहुत ही अच्छा सीगा तो बिलीव जे ये 5% बच्चों भी इसे सेंसिटाइज करके या मोटिवेट करके तो गए तो साड़ी प्राप्ति है आई बिलीव सर ने रियलाइज किया भी जो वोट की महत्ता की है अनलेस एंड अंटिल आप कह दें हाँ आदित्य सर ने भी कहा एवरीबडी फेल्ट ऑलसो वी अपन वी गॉट अ पैशन फॉर क्रिटिसाइजिंग द सोसाइटी अराउंड अस आ माड़ा वो माड़ा सोसाइटी पर अपनी जी रिस्पोंसिबिलिटी होंगी है समाज के प्रति एंड वोट जो अपनी वोट कास्ट करना बहुत जरूरी है समाज को सुधारने वास्ते स्पैशली जे अज तई इंसान ने कोई गवर्नेंस का तौर तरीका कोई ईजाद किया है तो आई बिलीव डेमोक्रेसी इज द बेस्ट
ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਚੁਣ ਕੇ ਉਹ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਜਾਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਭੇਜਦੇ ਹਨ। ਪਰ ਅਗੇਨ ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਵਧੀਆ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਵੋਟਰਸ ਹੈ ਉਹ ਅਵੇਅਰ ਹੈ, ਉਹ ਵੋਟ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਹੀ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਾਸਟ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਅਗੇਨ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਫਿਕਰ ਇੱਥੇ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ 2011 ਸੈਂਸਸ ਹੋਈ ਸੀ, ਮਰਦਮਸ਼ੁਮਾਰੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਮੋਰ ਦੈਨ 65% ਆਫ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਅਨ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਦੇ ਆਰ ਬਿਲੋ 35 ਈਅਰਸ ਆਫ ਏਜ। ਉਹ 35 ਈਅਰਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਬੱਚਿਓ, ਜਿਹਨਾਂ ਕਰ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਅਵੇਅਰ, 65% ਦਾ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ 35 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੈ। ਵੀ ਆਰ ਏ ਯੰਗ ਨੇਸ਼ਨ, ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦੇ 65% ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ 35 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੈ। ਅਨਲੈਸ ਅੰਟਿਲ ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਟਿਵ ਪਾਰਟੀਸਪੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਸੋ ਵੀ ਆਪਣੀ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਹੈ, ਵੀ ਕੈਨ ਹੈਵ ਏ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ, ਵੀ ਕੈਨ ਹੈਵ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗਵਰਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਐਂਡ ਬਿਲੀਵ ਮੀ, ਜਿਹੜੀ ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲਿਸੀ ਫਰੇਮਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਪੋਲਿਸੀ ਫਰੇਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਟੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਪੋਲਿਸੀ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਆਲਸੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟੇਰੀਅਨਸ ਨੇ ਜਾਂ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਲੈਜਿਸਲੇਟਿਵ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰਸ ਹੈ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੋਲਿਸੀ ਫਰੇਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸਮਹਾਓ ਇਟ ਟੱਚਸ ਯੋਰ ਲਾਈਫ ਆਲਸੋ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ। ਐਂਡ ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਜੇ 5%, 10%, 20% ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨ 'ਚ ਅੱਜ ਸਮਰੱਥ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜਾਂ ਵੀ ਆਰ ਬੀਨ ਏਬਲ ਟੂ ਡੂ ਦੈਟ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਜਲਾਸ ਹੈ, ਇਕੱਤਰਤਾ ਹੈ, ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਇਟ ਇਜ਼ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਸਕਸੈਸ। ਸੋ ਅਗੇਨ ਆਈ ਪਾਰਟੇਕ ਆਫ ਦਿਸ ਓਕੇਜ਼ਨ ਟੂ ਥੈਂਕ ਦ ਫੈਕਲਟੀ ਮੈਂਬਰਸ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਹਿਬ ਸਪੈਸ਼ਲੀ, ਐਂਡ ਆਲ ਹੂ ਹੈਵ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟਡ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਫੋਰ ਮੇਕਿੰਗ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅ ਸਕਸੈਸ। ਐਂਡ ਆਈ ਹੋਪ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਰੈਪਲੀਕੇਟਡ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਟਾਕ ਟੂ ਯੋਰ ਫਰੈਂਡਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਵਾਈ ਵੋਟਿੰਗ ਇਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟ ਟੱਚਸ ਯੂਅਰ ਲਾਈਫ। ਇਨਸਟੈਡ ਆਫ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ਿੰਗ ਅ ਸਿਸਟਮ ਅਰਾਊਂਡ, ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟੀਸਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ, ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਟੇਕਿੰਗ ਅਵਰ ਰਿਸਪੋਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਇਨ ਹੈਂਡਸ ਐਂਡ ਕਾਸਟਿੰਗ ਅਵਰ ਵੋਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾ ਥੈਂਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਐਂਕਰ ਕੀਤੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਵਿਸ਼ਾਲ ਦੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ। ਵਿਸ਼ਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਰ ਨੇਮ? ਸੁਖਦੀਪ। ਸੁਖਦੀਪ ਦਾ ਹੀ ਐਂਕਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੀਅਲੀ ਵੈਲ। ਐਂਡ ਵਿਸ਼ਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਊਂਟਰਪਾਰਟ ਉਹ ਜਿਹੜੇ BNR ਵਾਲੇ, ਕੌਣ? ਹਾਂਜੀ, ਵਿਕਾਸ। ਵਿਕਾਸ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਯਾਰ। ਸਿੰਗਲ ਹੈਂਡਡਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕਰਕੇ ਕਾਲਜ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਯੂ ਪਲੇਡ ਲਾਈਕ ਅ ਗੁੱਡ ਚੇਨ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਿਹਰਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਕੀਤਾ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਬੱਚੇ ਡਿਆਡਨ ਸਕੂਲਸ ਤੋਂ, ਕਾਲਜਸ ਤੋਂ ਆਏ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟਡ ਬੋਲੇ ਨੇ ਇੱਥੇ। ਆਈ ਬਿਲੀਵ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਪੀੜ੍ਹੀ ਹੈ ਆਪਣੀ, ਉਹ ਚੰਗੀ ਹੋਊਗੀ, ਅਤੇ ਵੀ ਲੈਵ ਅ ਬੈਟਰ ਸਿਸਟਮ ਆਊਟ ਹੇਅਰ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਜੈ ਹਿੰਦ।